हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आप भी सॉफ्टवेयर लगाकर वायरल होना चाहते हैं? अगर आपको नहीं पता है कि सॉफ्टवेयर कैसे डाउनलोड करें, आप सोचते रहते हैं कहाँ से डाउनलोड करें, पर अब आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको ऐसे वेबसाइट का नाम बताने वाला हूँ जिससे कि आप बहुत ईजिली ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकते हैं क्रोम ब्राउज़र की मदद से। देखो, इस वेबसाइट का नाम मेरे ऊपर दिख रहा होगा आपको। जाइए क्रोम ब्राउज़र पे, डाउनलोड करिए और लूट लीजिए सारे सॉफ्टवेयर